الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القران المجيد والفرقان الحميد لنريه من اياتنا صدق الله تعالى مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب 9 फरवरी हजार चौबीस अट्ठाईस रजबल मजब चौदह सौ पैंतालीस से निजरी रसोल्ह वसम की महराजो रबीन ने आपको एक मुआजा आता फरमाया कि आप मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा फिर वहाँ से अरश सिदरतमतहा और फिर वहाँ से ला मकान तक पहुँचे किताबों में लिखा है कि आप सल्लल्लाहु सल्ह वसल्लम का ये कुरान के बाद सबसे बड़ा मुजज़ा है और इस मुजदे में ख़ास तौर पर ये बात हम देखें गौर करें कि रोशनी फी सेकेंड तीन लाख किलोमीटर की रफ़्तार से सफ़र करती है जबकि बिजली उससे कहीं तेज़ एक करोड़ छियासी लाख मील फी सेकेंड किलोमीटर बिजली सफ़र करती है किताबों में लिखा है माहरी लिख, लिखते हैं कि सूरज की रोशनी जो कि सूरज तकरीबन ज़मीन से एक करोड़ चौरानवे लाख किलोमीटर के फासले पर है सूरज और सूरज की रोशनी ज़मीन तक पहुँचने में आठ मिनट से ज़्यादा वक्त लगता है इतनी तेज़ रफ्तार होने के बावजूद भी रोशनी की उसे इतना वक्त ज़मीन तक आने में लगता है और यह भी लिखा गया कि ज़मीन से सिदरा तक सिदरतुलमनतहा तक पचास हज़ार साल का रास्ता है और फिर वहाँ से मुस्तवा और फिर उससे आगे अरश उससे आगे सत्तर हिजाबात और हर हिजाब में पाँच सौ साल का फासला तो पचास हजार साल का ये रास्ता जो ज़मीन से लेकर अर्श तक और फिर वहाँ से आगे जो हिजाबात तकरीबन सातों आसमानों सातों हिजाबात के बीच जो पाँच पाँच सौ साल का रास्ता इस तरह ये पचास और पैंतीस मिलाकर तकरीबन पिचासी हज़ार साल का रास्ता यह रसोल्ला सल् वसलम ने सब समझ लीजिए सबसे लंबा सफर आज तक ना कोई इतना बड़ा सफर कर सका ना कर सकेगा और उससे ऊपर बड़ी बात यह कि आप सल्ह वसलम ने यह सफ़र किया तवील तरीन सफ़र लेकिन इंतहाई मुख्तसर तरीन वक्त में ये उससे बड़ी बात कि तवील सफर करना और फिर कम वक्त में करना इतने कम वक्त में इतना बड़ा सफ़र ना कोई करेगा ना कोई कर सका इसलिए फिर इस सफ़र के दौरान इतनी तफसील से हजूर सल्ला वसल्लम ने मुशाहत किए अगर कोई इतनी स्पीड में जाए अगर हम जहाज़ में या बहुत तेज़ रफ़्तार ट्रेन में जाएँ तो हमें सिवाए बस जो मोटी चीज़ें नज़र आती हैं दरख्तों के और पहाड़ों के पत्थरों के इनके सिवा और कुछ याद नहीं रहता इतनी स्पीड में रास्ते से कोई बंदा भी नज़र आए, तो उसकी भी सूरत याद नहीं रहेगी लेकिन आप सल्ह वसलम की शान देखिए कि आप सल्हु वसम ने इतनी रफ्तार से सफ़र करने के बावजूद सब कुछ याद रखा जो कुछ आपने इसमें मुशाह किया वान किया शायर लिखता है तफसीर से कि सैर मगर उस पर यह तुर रहा पल में ये तय हो गया रास्ता शब माज जंजीर दर पाक की हिलती हुई पाई और गर्म था वो बिस्तर आला शब मराज और फिर दरअसल इतने वक्त में कैसे हो गया शायर ने बहुत ही प्यारी बात लिखी कि बेशक इतने मुख्तसर वक्त में सफ़र करना इतना तवील ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही मुआवजा है और ये कायनात दरअसल क्या था उस वक़्त आलम ये था रुक गई है आज नब्ज़ जहाँ इस जहान की दरअसल जो नब्ज थी जो रगे हस्ती है जो जान है वो है रसोल्ला वसम तो शायर कहता है रुक गई है आज नब्ज़ जहाँ उनकी हस्ती निकल गई होगी जब हस्ती है मुस्तफ़ा इस जहान से निकल गई तो शायर ने यह भी लिखा है वो जो ना थे तो कुछ ना था वो जो ना हो तो कुछ ना हो जान है वो जहान की इंसान के जिसम में जान रूह जब तक है इंसान चलता फिरता है रूह निकल जाती है इंसान रुक जाता है ठंडा हो जाता है साकित हो जाता है इस जहान की जान भी मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और वो जंजीर हिलती रही और बिस्तर गर्म रहा वो कैसे दरअसल जान जहान रसोल्ला वसलम इस जहान से निकल गए थे इसलिए जो जैसे था वो वैसे ही रह गया था जब आप वापस आए तो वैसे का वैसा आपको मौजूद पाया तो ये दरअसल बात है आपके सफ़र में सफ़र में आराज में किताबों में लिखा है जो आज की गुतगु है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दौरान जो जन्नत और दो का मुशाह किया मुआन किया आज हम अगर अपने ऊपर गौर करें हाल ही में जो हमारे यहाँ सियासी हालात हैं और वैसे भी सियासी हालात के अलावा भी हम हर हर चीज़ की ख़बर रखते हैं हमें पता होता है मोहल्ले में कहाँ क्या हो रहा है हम लोगों के बारे में जानते हैं खिलाड़ियों के बारे में जानते हैं फनकारों अदाकारों के बारे में जानते हैं सियासतदानों के बारे में जानते हैं लेकिन अफसोस ये सारी ख़बरें पता तो हैं लेकिन इधर दूसरी तरफ हमें वो खबरें जो रसोल्ला सल्हे वसम ने बयान फरमाई हमें वो नहीं मालूम हम उन चीज़ों पर ध्यान देते हैं जिनसे शायद हमारा कोई वास्ता ताल्लुक़ ना हो या हमें कोई इसका ज़्यादा फ़ायदा ना होता हो लेकिन ये चीज़ें कि जिनकी हमें ज़रूरत है जिन खबरों का हमें मालूम होना चाहिए ये ख़बरें हमें ये ज़रूर जाननी चाहिए सुननी पढ़नी चाहिए याद रखनी चाहिए और इन्हें याद रखकर इन पर अमल करना चाहिए सुनिए कि क्या रसोल्ला सल् वम ने मुलाजा फरमाया और आप सलील वसलम ने क्या क्या मुशाहदादा किए वो मुशाहदे आपने तशरीफ़ लाने के बाद बयान फरमाए किताबों में लिखा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत में जो मुशाहदात किए वो यूं बयान फरमाए कि देखा कि जन्नत के एक दरवाजे पर लिखा है कि सदके का सवाब दस गुना और कर्ज़ देने का सवाब उससे आठ गुना ज्यादा अठारह गुना है क्यों पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इसलिए कि सदका तो कोई हो सकता है किसी को दो तो वो हो सकता है कि वो ज़रूरतमंद उस वक्त ना हो लेकिन जो कर्ज़ लेता है वो यकीन ज़रूरत में ही लेता है इसलिए अल्लाह ताला ने कर्ज का सवाब सदक़े से ज़्यादा रखा है कि तुम सदका दोगे तो दस गुना सवाब मिलेगा किसी को कर्जा तो अल्लाह तबारा का बताओ तुम्हें तो अठारह गुना सवाब पता फरमाएगा कि मुसलमान की मुसीबत दूर करना मुसलमान की परेशानी दूर करना आज हमारा हाल है कि हम से कोई कर्जा मांगे तो हम जल्दी से उसको कर्जा नहीं देते हालांकि अल्लाह ने वस्त दी हुई होती है अगर हैसियत हो अगर इस्तात हो तो मुसलमान की तकलीफ दूर करने की नीयत से उसे कर्जा दिया जाए वो मांगे तो उसके काम आए उसके काम आकर उसकी तकलीफ दूर करें क्योंकि रसोल्ला सल्हत फरमाया जो किसी मुसलमान की तकलीफ दूर करता है अल्लाह तैमत के दिन उसकी तकलीफ दूर फरमाएगा और उसे उस दिन अमन अता फ़रमाएगा तो इस एतबार से हमें कर्जे पर फोकस करना चाहिए कि कर्जा दें कर्ज़ा लेने के ऊपर नहीं कर्ज़ा देने पर कि अगर कोई हाजत मंदिर हमसे मांगे और मालूम हो कि ये दे भी देगा सारे हालात देखते हुए अगर वो वाकई इस लायक है कि उसे कर्ज़ा दिया जाए तो दिया जाए बात होता है कि ऐसे लोग कि जो ले कर भूल जाते हैं उनकी वजह से जो अहल होते हैं जो कर्जा दे, लेकर देते भी हैं लोग उन पर भी अतबार करना छोड़ देते हैं तो इसलिए सबको एक जैसे ना देखा जाए पांच उंगलियां बराबर नहीं होती देख कर हाल अहवाल पहचान कर अगर वो इस लायक हो तो उसको कर्जा दिया जाए और सवाब कमाया जाए यहां तक लिखा कि जो किसी को कर्जा दे और फिर उसके बाद उसको मोहलत दे यानी अगर उसके कर्जा देने का वक्त वक्त वापस आ गया लेकिन वो नहीं दे पाया तो ये कर्जा देने वाला अगर ये नीयत कर ले कि मैं इसे एक दिन की मोहलत देता हूँ आसानी देता हूँ जितने दिन की मोहलत देगा उसे अल्लाह ताला उतने दिन जितना उसने कर्ज़ा दिया है उतना ही पैसा अल्लाह के नाम सदका करने का सवाब अता फरमाएगा सवाब अपनी जगह सदके का कर्जे का और उसके साथ साथ ये आसानी देने का सवाब भी रबुल आलमीन की रहमत से नसीब होगा तो ये सवाब कमाया जाए फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि मोतियों से बने हुए गुम्बद के खेमे हैं गुम्बद नुमा खेमे और उनकी मट्टी मुश्क की है आप सल्लाम से यार्ला किसके लिए है आप सल्ह नेशाद फरमाया कि मेरी उम्मत के जो अइमा इमाम और जोजन है अल्लाह रबुलामी ने उनके लिए जन्नत के गुमबद नुमा खेमे जिनकी मट्टी मुश्क की है यह खैमे उनमा और मौजुन के लिए तैयार फरमाए हैं अब इस अतबार से फसीलत देखें कि कैसी फसीलत रब्लम ने इमाम और मोजिन को अतः फरमाई है रसोल्ला व्लम ने फरमाया जो सवाब की खातिर अजान देता है

इमाम और मौजिन को कदर की निगाह से देखते हैं और इसी तरह जिस तरह हम उन्हें पसंद करते हैं हम अपने बच्चों को भी इस तरफ लाने की कोशिश करें लोग इमाम और मौजन को अच्छा ज़रूर समझते हैं लेकिन अपने बच्चों को इस तरफ लाना कि मेरा बच्चा मौजिन बने मेरा बच्चा इमाम बने शायद नहीं चाहते उनके दिलों में शायद ये होता है कि ये क्या कमाएगा क्या खाएगा कैसे गुजारा करेगा याद रखिए चूँकि मैं ख़ुद इमाम हूँ इस एतबार से अपना तजर्बा अर्ज़ करूँ दुनिया के तमाम पेशे एक तरफ हो जाते हैं और इमाम का पेशा एक तरफ हो जाता है अल्लाह तबारक वताल मसल पर खड़े होकर कुरान सुना में जो सुकून अता फरमाता है वो किसी दुनिया के और किसी काम में नहीं आता और फिर इसका अपनी जगहों के साथ इंसान की जिंदगी गुजारे अल्लाह भी आखिरत भी अता फरमाता है, है और इसी तरह का कि कहीं पर का मौका मिले, तो का हमारी हालत यह है कि कितने ऐसे लोग होते हैं देखिए मोहल्ले के अंदर हजारों के तादाद में अफराद रहते हैं लेकिन शायद कोई दो चार भी ऐसे होते हो जो इमामत के लायक हो यानी उन्हें कुरान सही पढ़ना आता हो कि वह इमाम के मसाइल जानते हो कितने ऐसे होते हैं कि जो सही तौर पर अजान कह सके अजान देना भी नहीं आती और फिर अगर इस हालत में वो शख्स कि जो इमाम पर या मौजिन पर किसी बताना तरह की बात कसे मैं यहाँ की बात नहीं कर रहा मैं आम जर्नल बात कर रहा हूँ आप कहेंगे सोचेंगे कि ये इमाम या मौजिन अपने फजीलत बयान कर नहीं नहीं ये फजीलत मैंने नहीं रसोल्ला वसलम ने बयान फरमाई है मैं अपने लिए नहीं बयान कर रहा अलहमदिल्ला रब्लम के प्यारे रसूल सल्ही वसलम ने यह फजाइल बयान फरमाए हैं और ये बयान भी हम नहीं करने हैं हम आपको बताएंगे तो आपको पता चलेगा ना कि अफसोस ये है कि लोग जब इस हाल को पहुँच जाएँ कि उन्हें अजान के लिए खड़ा कर दें तो उनकी टांगें कामने लग जाती हैं उन्हें नमाज पढ़ाने के लिए खड़ा कर दें बयान करने के लिए खड़ा करने तो उनके अल्फाज कापना शुरू हो जाते हैं मुंह से अल्फाज नहीं निकलते से पसीने छुट जाते हैं ये हालत हो जाती है। लेकिन जब ऐसे जो इस पर फाइज हों, और उन पर लोगों, जहां आप देखिए मुख्यतः से देखा भी जाता है और बसा अवत उनकी बुराया की भी जाती हैं और बसा अवकात उनकी गलती भी होती है लेकिन मुसलमान को चाहिए कि पर्दा रखने ये जो ऐप छुपाने के फसाइल हैं यह भी तो मुसलमान के लिए हैं तो मुसलमान को चाहिए किसिब की कदर भी करे और इनकी अहमियत को भी समझे और और इसके लिए अपने तौर पर जो खुद किरदार अदा कर सके कम अज कम अपनी औलाद में से किसी को कोलिम दीन बनाइए कि वो दीन की खिदमत करेगा खुद भी नमाजें पढ़ेगा औरों को भी नमाजें पढ़ाएगा और उसको जितना सवाब मिलेगा कम अज कम अल्लाह रब्बुल आलमीन वो सारा सवाब उसके माँ बाप को ज़रूर अतः फ़रमाएगा क्यों क्योंकि वो आलिम वो हाफिज जो क्यामत की नज़िला की बारगाह में जाएंगे अल्लाह तबारक वाली जब हाफिज़ को इर्शाद फरमाएगा कि ए हिफ्ज़ कुरान करने वाले और कुरान पर अमल करने वाले तेरे रिश्तेदारों में से जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुका है जहन्नमियों को ऐसे दस को अपने साथ हाथ पकड़ कर जन्त में दाखिल हो जा उस वक्त उनका मरतबा देखने वाला होगा तो उस वक्त ये रश्क करेंगे लोग ऐसे लोगों पर और उस वक्त लोग कहेंगे क्या कि कोई नबी है क्या कोई शहीद है अल्लाह फरमाएगा नहीं बल्कि ये मेरे कलाम को याद करके उस पर अमल करने वाले हैं इसलिए मैंने इन्हें आज ये शर्फ अता फरमाया है कि इनकी सिफारिश से मैंने दस जहन्नमियों को जन्नत में दाखिल फरमा दिया है तो ये फजीलत अल्लाह ताला उस तरह उस दिन अता फरमाएगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के मौके पर ये देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और क्या देखा बुलंदोबाला महल्लात देखे आपसे अर्ज किया गया यार सल्ला किसके लिए हैं आप सल्ल ने इर फरमाया जो दुनिया में गुस्सा पी जाते हैं और मुआफ़ करते हैं अल्लाह ताल उन्हें जन्नत के ये बुलंदोबाला महल्ला तथा फरमाएगा आज हमारा हाल क्या है कि हम किसी पर गुस्सा आए तो फिर कैसा गुस्सा निकालते हैं कैसी उसकी दुर्गत बनाते हैं कैसे उसके साथ शुरू करते हैं मार सके तो मारते हैं वरना मुँह से ज़बान से तो फिर कोई कसर नहीं छोड़ते चाहे मुँह में जो भी आए वो बकते हैं उस वक्त गुस्सा पीना ये बड़ी फजीलत का बायस है आप सल वसलम ने ऐसे लोगों को कि एक तो गुस्सा भी पिए और फिर गुस्सा पी दिल में ना ले ले कि बस इसने मेरे

छोटी छोटी बात पर गुस्सा आ जाता है जो बात हमारे मिजाज के खिलाफ हुई बस वो हमें गुस्सा आ गया तो ऐसे वक्त में गुस्सा पिए गुस्सा पीकर मुआफ़ पी कर दें मुआफ हज़रत तो अली रजी अल्लाह तआला ने देखिए ना कि किस तरह एक काफिर के ऊपर काबू पाया उस पर चढ़ गए और उसकी गर्दन तलवार से उड़ाने वाले थे कि उसने थूका आपकी तरफ जब आपकी तरफ थूका तो आपने उसको छोड़ दिया वो काफिर कहने लगा कि अब तो आप मेरा और बुरा हाल करते हैं जो मैंने थूका आपकी तरफ तो आपने फरमाया पहले मेरा गुस्सा अल्लाह के लिए था और अब मेरा इसमें नफ्स शामिल हो गया था मैंने तुझे छोड़ दिया वो कहता है कितना प्यारा दिन है उसी वक्त वो शख्स कलमा पढ़ता है और मुसलमान हो जाता है गुस्सा पी लेना अल्लाह की खातिर गुस्सा करना है तो अल्लाह की खातिर करना है कि जहां पर शरीयत का खिलाफ होता हो वहां गुस्सा कीजिए जहां अपने नफ्स की खिलाफ की बात आए वहां पर गुस्सा पी जाएं और वहां दरगुजर से काम लें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी देखा कि एक शख्स नूर में छुपा हुआ है और बताया गया यह शख्स ना फरिश्ता है ना नबी है पूछा गया कौन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसकी जबान अल्लाह के जिक्र से तर रहती है और इसका दिल मस्जिद में लगा रहता है और यह ऐसे काम करता है कि जिसकी वजह से इसके वालिदैन की तारीफ की जाती है बुराई नहीं की जाती मालूम हुआ कि अपने माँ बाप को अच्छा कहलवाना

अल्लाह ताला ने उनके लिए हर अमल 700 सौ गुना ज्यादा बढ़ाकर उन्हें सबाबता फरमाएगा कि जो वो अल्लाह की राम खर्च करते हैं अल्लाह एक पैसे पर उन्हें 700 सौ गुना अता फरमाएगा तो आपकी उम्मत के मुजाहिदीन जिहाद में जो खर्च करते हैं जिहाद आज हमारे ऊपर जानी नहीं तो माली जिहाद तो लाजिम है कि हम मुसलमानों की माल के जरिए मदद करें उन्हें इमदाद पहुंचाएं फ़लस्तीन के मुसलमानों पर अब तक म जारी है और इसी तरह मुल्क के दुनिया के मख्त ममालिक में मुसलमानों पर म होता है कश्मीर के मुसलमानों पर म होता है तो वहाँ जो हम इमदाद पहुँचा सकें अपने माल के ज़रिए और यहाँ पाकिस्तान में रहते हुए उन गैर मुस्लिमों की मनुआत का उनके प्रोडक्ट्स की बायकाट करके इस तरह उनको नुकसान पहुँचाएँ उनैर मुस्लिमों को और मुसलमानों को फ़ायदा पहुँचाएँ और यूँ भी हम अपने माल के ज़रिए जिहाद कर सकते हैं और जहाँ कोई बुरी बात देखें तो माल खर्च नहीं कर सकते कम से कम अपनी ज़बान से तो बुराई से मना कर सकते हैं ज़बान से अपनी जबान से बुराई को मना करें और नेकी की दावत दें

है, किस कदर भयानक मंजर होगा तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैांबे के हो जाएंगे और, वो अपना चेहरा और, अपना सीना नोचते होंगे. और उनके ऊपर खारिश का अजाब मुसलत हो जाएगा और लोग उन्हें देखकर पहचान लेंगे कि ये हम गौर करें कि हम कितनी बुराइयां करते हैं कितनी ऐब जोइयां करते हैं मुसलमान को चाहिए कि, कि किसी की बुराई ना करे अगर उसके अंदर बुराई देखे तो उस पर पर्दा डाले उसे छुपाए ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद खोरों का अजाब बयान फरमाया फरमाया मैंने देखा कि जहन्नम के अंदर आग के दरिया में एक शख्स आग के पत्थर निकल रहा है बताया गया कि यह सूद खोर था सूद खाता था और उनके पेट कमरों की तरह बड़े बड़े और उनके अंदर सांप भरे हुए जो दूर से दिखाई दे रहे थे पूछा ये कौन है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया ये भी वो हैं कि जिन्होंने माल नाजायज तरीके से हड़प किया खाया और आज ये माल इनके पेट में सांप की तरह इन्हें डसेगा हमारे पेट के अंदर जरा सी कोई ऐसी चीज की जो हमारे जिसम के मिजाज के बरक्स हो वो पेट में हो जाए जैसे किसी के पेट में कोई कीड़ा कोई पत्थर हो जाए पथरी हो जाए कितनी तकलीफ होती है अंदाज़ा कीजिए उस वक़्त ये माल पेट के अंदर अजाब के तौर पर सांप बना दिया जाएगा और किस कदर शिद्द की तकलीफ होगी वो उस वक्त मालूम होगा इसलिए अभी समझ जाइए माल किसी का नाजायज़ ना, ना खाएं ऐसे ही आप वसल्लम ने देखा कि कुछ बेनमाज़ी ऐसे थे कि जिनके सर कुचले जा रहे थे और उनके सर जब कुचले जाते तो फिर उनके हालत पहले जैसी हालत पर उनके सर वापस आ जाते बताया गया कि ये वो नमाजी थे कि जिनके सर नमाज के बोझ से बोझल रहते थे यानी नमाज पढ़ते थे लेकिन पाबंदी से नहीं नमाज को भारी समझते थे अल्लाह की राह में अल्लाह की बारगाह में अल्लाह के घर में सर झुकाना अपने लिए मुसीबत समझते थे परेशानी समझते थे इन्हें आज ये सर को चलने का लाभ दिया जा रहा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल ये भी बयान फरमाया कि मैंने देखा कि कुछ हंडियों के अंदर हांडियों के अंदर गोश्त अच्छा गोश्त पक रहा है और दूसरी तरफ खराब गंदा बदबूदार गोश्त पक रहा है मैंने जहन्नम के अंदर ऐसे लोग भी देखे जो अच्छा गोश्त छोड़कर वो गंदा गोश्त खा रहे थे और उनके मुंह से खून और पीप निकल रहा था बताया गया कौन लोग हैं आप सल्लल्लाहु निशाद फरमाया ये वो कि जो हलाल जरिया छोड़कर हराम जरिए जाते थे उनके पास हलाल, हलाल, हलाल छोड़कर हराम की तरफ जाते थे अल्लाह इन्हेंगे उनकी जिल्लत होगी लोग पहचान लेंगे जिनाकार हैं आज बहुत से लोग ऐसे हैं जो हलाल मौजूद होते हुए घर में हलाल जरिया होते हुए माजल्ला हरामकारी में मुबतला होते हैं हराम काम करते हैं ऐसे लोगों के मुतालिक आपने फरमाया मैंने देखा कि ऐसे ज़िनाकार मर्द और औरत उल्टे लटकाए जाएंगे और फिर मैंने देखा कि उनके ऊपर आग का अज़ा मुसलत हो जाएगा और लोग उनकी उन्हें इस हकारत से देखेंगे कि वो खुद अपने आप से नफरत करने लगेंगे कितनी ज़िल्लत होगी मुसलमान को चाहिए कि उस वक्त की जिल्लत से अपने आप को बचाने के लिए आज से बचाए ख़ुद को वरना क़्यामत में बड़ी तहकीर होगी और आप सल्ला वसल्लम ने देखा कि कुछ लोगों के होंठ ऊँटों के होंठ कितना बड़े बड़े और उनके होंठ पकड़ पकड़ कर उनके अंदर आग के पत्थर डाले जाते हैं और वो आग के पत्थर उनके नीचे से निकल जाते हैं आप सल्लिहलम को बताया गया ये वो लोग हैं कि जो यतीमों का माल खाया करते थे उनका माल हड़प कर जाते थे ऐसे ही ज़कात ना देने का भी आपने देखा के फरमाया, मैंने देखा कुछ हुए हैं तो गर्म खोलता हुआ पानी पी दिया जाता है और आप सलाम ने शाद ऊपर एक सांप मुसलत किया जाएगा जो डस डस कर कहेगा मैं तेरा माल हूं जो जिसे तू जमा करता था और उसमें से जकत नहीं देता था माहान शुरू होने वाला है अल्लाह के प्यारे रसूल भी और साहबा करते थे और देते दे दे थे हम का करते हैं कि आएगा तो देंगे जी नहीं जिस तरह का की नमाज का वक्त आया तो जुमे की नमाज पढ़ना जरूरी हो गया ऐसे ही साल जब पूरा हुआ ज़क़ात जब लाजि हो गई उसी वक्त देना जरूरी है रमजान का इंतजार करने की इजाजत नहीं है फौरन फर्ज लाजि हुआ उसे अदा करना जरूरी है तो ये तमाम चीजें हमें चाहिए कि हम अपनाएं और अपना कर इन पर अमल करें कि जो चीज़ें करने की हैं वो करें और बचने की उनसे बचें। ये वो मुशाहदात थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबरों के तौर पर हमें बताया है ये खबरें हमने मुख्तसर तौर पर सुनी हैं काश कि हम इन खबरों पर अमल भी करें अल्लाह पाक हम सबको अमल करने की तोफी खतः फरमाए वसल्लम मुस्तफा से दिल को बहलाया नहीं